कैसे हैं आप लोग? ऊपर से लेके नीचे तक भोसड़ी के बंडलों में बिकते हो तुम। तुम्हारी एक अकेले की कोई कीमत नहीं है। पता नहीं कौन से हुए में बैठे हैं, तभी यूनिटी दिखाने की ना जबरदस्ती जरूरत पड़ती है। मिठाई की दुकान पे लेके जाऊंगा, 200 में बिक जाएगा।